भाई ये आ गया हम दूधसागर। टिकट काउंटर पर यहाँ से हमें जीप लेनी पड़ेगी। जैसा कि आप देख रहे हो ये मार्केट है। अब हम टिकट लेने के लिए चलते हैं। टिकट काउंटर आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखो ये यहाँ का टिकट काउंटर साथ में ही पड़ता है। कैमरे का आगे कैमरे का कैमरा चेक करके एंट्री पे कर। ओके इधर रुको बोला आपको, जाने से नहीं ऐसा है। अब इनके पीछे भाई वहाँ का टिकट मिला कि यहाँ का लाइफ जैकेट मिला है 500 रुपये के वो टिकट है। 40 रुपये की लाइफ जैकेट है। 100 रुपये की भाई अंदर में जाने की एंट्री है। आगे देखते हुए अंदर आगे मिलेंगे। भाई हम दूधसागर वाटरफॉल पहुंच गए हैं। पार्किंग में आड़े तो 10-15 मिनट लगेगी। आगे भैया पार्किंग अपनी दूधसागर की इसका 10 मिनट हमको चलना पड़ेगा। 10 मिनट और आगे टाके दूधसागर को पहुँच जाएंगे। रास्ता पूरा रोड था। देखो कोई हम आ गया दूधसागर की पार्किंग में। यहाँ से 3 से ये देख लो 360 व्यू। आना एक बार जो बना है 1 घंटे की ऑफ रोडिंग करने के बाद यहाँ कुछ ज़्यादा है। ये है वही टॉयलेट है जेंट्स का, लेडीज का। अंदर तो कुंडी लगती नहीं गई ज़्यादा आप देख के पा रहे हो। ले भाई एक और दूसरा खुला गया है 2-3 मिनट के बस है।
आगे तो हम देखते इसको हो। ये भाई हमसे भी ज़्यादा नीचे उतर रही है, बस 2 मिनट के बाद को ये अपना दूधसागर आ जाएगा। वो ज़्यादा 1 बजे आना तो बने हैं। सुबह सुबह का टाइम है, 11 बज रहे हैं। पहुंच गया हम भाई दूध ये भाई अपना दूध वाटरफॉल। अब हम चल पड़े हैं। वापिस गाड़ी की ओर चल पड़े हैं भाई हम। टाइम हो गया अपना। पार्किंग में गाड़ी खड़ी है, 15 मिनट लेट हो लिया हम। आपको सीधे पार्किंग में ही मिलते हैं।